हेलो मेहरबान, कदरदान और साहिबान। तो आई नो आप लोग मुझे मिस कर रहे होंगे, सो वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। किया मैंने फॉर्मल। हेलो मेहरबान, कदरदान और साहिबान, तो वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और मैं आपकी दोस्त हार्डली ले आई है एक और कैबिनेट रिव्यू। तो पेश खिदमत है एंटेक P20C ARGB कैबिनेट। बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। तो बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ये पूरा का पूरा कैबिनेट स्टील से बनाया हुआ है, जो इसको एक बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है और एक बहुत ही डिसेंट लुक देता है। और अगर आपको थोड़ा सा भी शक हो ना इसकी स्ट्रेंथ पे, तो आप अपने एक्स के सर पे भी मार के चेक कर सकते हैं। और इसका जो फ्रंट मैश है ये भी स्टील से बनाया है। और इस तरह के जो मैश डिजाइन होते हैं, इन डिजाइन की वजह से आपके CPU के एयर फ्लो काफी बेटर हो जाता है। और इस कैबिनेट की जो यूनिक चीज है वो है इसके फिल्टर्स, जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, जो कि स्टील से बने हुए हैं। वो भी आपको कुछ नहीं करना है, बस निकालो, झाड़ू पोछो और लगा दो। इसके साथ हमें PWM कंट्रोल 120 mm के 3 ARGB फैंस मिलते हैं, जिसका लाइट डिफ्यूजन इज वेरी गुड। इसी के साथ हमें इनबिल्ड आपको लाइट कंट्रोलर हब भी मिल जाएगा, जिसके साथ आप अपने सभी ARGB फैंस को कनेक्ट कर सकते हैं। इसके कलर एंड इफेक्ट को कंट्रोल करने के लिए एक बटन टॉप पर भी दिया गया है, जहां तक मेरा हाथ पहुंचना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि मेरी हाइट छोटी है। तो अब बात करें लिक्विड कूलिंग सपोर्ट की, तो फ्रंट एंड टॉप पर 360 mm का रेडिएटर आप माउंट कर सकते हैं एक साथ, विच इज अ गुड ऑप्शन फॉर कस्टम लिक्विड सेटअप। इसके साथ जो टेम्पर्ड ग्लास आता है उसकी क्वालिटी काफी अच्छी है, जो कि मैं अभी आपको दिखाती हूँ। वो तो है ही नहीं। The beauty of the case is इसमें इतने सारे रबर ग्रोमेट्स दिए गए हैं फॉर नीट एंड क्लीन इंस्टॉलेशन। इसमें आप 330 mm के EATX तक के वाइड मदरबोर्ड भी इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसमें PSU शाउट पर भी आप 2 फैंस 120 mm के माउंट कर सकते हैं। एंड इसमें इतना सारा स्पेस है कि आप 375 mm के बड़े से बड़ा RTX 4090 जैसा ग्राफिक कार्ड भी इंस्टॉल कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, इसमें प्री इंस्टॉल्ड एक सपोर्टर भी मिलेगा ताकि आपके हैवी कार्ड को थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके। सो टॉप पर इसका IO पैनल मिल जाएगा, जहाँ पर आपको ऑन एंड ऑफ बटन, ARGB कंट्रोल स्विच, USB पोर्ट्स मिल जाएंगे 2 आपको। ऑल्सो सेपरेट हेडफोन एंड माइक्रोफोन जैक भी मिल जाएंगे। सो ये आता है 7000 to 8000 की प्राइस पे। और अगर आप एक प्रीमियम PC बिल्ड कर रहे हैं तो आप इसे कंसीडर कर सकते हैं, बिकॉज इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है और आपको साथ में ARGB फैंस भी मिल जाते हैं। और क्या ही चाहिए हमें इस प्राइस में। तो गाइज ये थी आज की वीडियो कैसी लगी आपको प्लीज कमेंट में बताएं। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन भी दबा ही देना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और रिव्यू के साथ। तब तक के लिए बाय।